गाइस अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही देखिएगा चिकन कौरमा सिंपल से। यहाँ मैंने लहसुन अदरक के पेस्ट में भून लिया है चिकन को अच्छी तरीके से। और अब यहाँ पर ऐड किया है मैंने दही, और यहाँ पर ऐड किया है मैंने इसके अंदर मिर्ची पाउडर। यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मैं धनिया पाउडर, और यहाँ पर डालूँगी इसके अंदर हल्दी पाउडर, यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक, और यहाँ पर ब्राउन प्याज। यहाँ पर सभी अच्छे से बेसिक से मसालों को मैंने मिक्स कर लिया है। हल्का सा पानी, यहाँ पर मैंने हल्का सा पानी लगाकर मिक्स कर चुकी हूँ चिकन को। यहाँ माशाल्लाह से देखिए चिकन पर कितनी अच्छी रंगत आई है, और यहाँ पर चिकन बनकर रेडी हो चुका है। आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और कमेंट में ज़रूर बताइए मेरा कौरमा बना कैसा आपको